अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। ये आप लोग की तरफ से सपोर्ट होती है, हमें काम करने के लिए इंकरेजमेंट मिलती है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अरबी गोश्त की एक बहुत ही टेस्टी और झटपट बन के तैयार हो जाने वाली रेसिपी। आप चाहें तो इस डिश को आप बीफ या मटन के साथ भी बना सकते हो, सिर्फ कुकिंग टाइम चेंज होता है। चिकन में बनने वाले सालन जो हैं वो जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। अरबी गोश्त की ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है, तो चलें इसको स्टार्ट करते हैं। मैंने सबसे पहले पतीली में 1 कप के करीब ऑयल लिया है, कुकिंग ऑयल। आप घी भी यूज़ कर सकते हो इसमें। कुकिंग ऑयल डालने के बाद मैंने एक लार्ज और एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके इसमें ऐड कर दिया है। प्याज को आपने गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है। अच्छा, आपके जो सालन का कलर होता है ना, वो आपकी प्याज की फ्राइंग पे बहुत डिपेंड करता है। जैसे अगर आपकी जो प्याज है वो डार्क कलर में फ्राई हो जाती है तो आपके सालन का कलर और टेस्ट दोनों ही चेंज हो जाते हैं। सालन का कलर डार्क हो जाएगा, टेस्ट जो है वो थोड़ा सा जला जला सा आपको फ़ील होगा। तो जो इस चीज़ का बहुत ख्याल रखा करें कि आपकी प्याज का जो कलर है वो बहुत अच्छा सा होना चाहिए। यहाँ आप देख सकते हो मेरी प्याज जो है गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुकी है। इस पॉइंट पर मैंने प्याज को ऑयल से निकाल लिया था। शोरबे वाला कोई भी सालन बनाना हो उसके लिए प्याज को जो है वो ऑयल से निकाल के ग्राइंड किया जाता है मसाले के साथ। मैंने सारी प्याज को निकालने के बाद इसी ऑयल में अरबी को इस तरीके से छील के और काट के फ्राई होने के लिए डाल दिया था। टाइम को बचाने के लिए मैंने चिकन भी अरबी के साथ ही ऐड कर दिया था, क्योंकि आलू गोश्त का सालन हो, अरबी गोश्त का कोई भी सालन हो, गोश्त को लाजमी फ्राई किया जाता है। चिकन को लाजमी फ्राई किया करें, इससे जो है वो और एक जो कच्चापन होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। तो अच्छा सा एक अरोमा देने के लिए लाजमी गोश्त को फ्राई किया करें। मैंने अरबी को भी फ्राई करना था और चिकन को भी फ्राई करना था, तो मैंने दोनों चीज़ों को एक साथ डाल के फ्राई कर दिया। इसमें कम से कम आपको 8 से 10 मिनट लगेंगे फ्राई होने में। ये मैंने मसाले ले लिए थे इस डिश के लिए, जिसमें मैंने दालचीनी ले ली थी, 8 से 10 काली मिर्चें थी, तीन छोटी इलायची, 4-5 लौंगे थी और 2 बड़ी इलायची थी। पिसे हुए मसालों में मैंने 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली, हाफ़ टी स्पून हल्दी और 1 टेबलस्पून ही मैंने पिसा हुआ धनिया लिया था। अब ये सारे मसाले आपने अपने फ्राइंग जो आपने ऑनियन निकाले थे, प्याज निकाले थे, उसमें डाल देने हैं। साथ 2 बड़े साइज़ के टमाटर भी काट के उसी मसाले में डाल देने हैं आपने। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के किसी भी ग्राइंडर के जग में या आपके पास हैंड ब्लेंडर है तो उससे इस सब चीज़ों को पीस लें। इस तरह की आपके पास एक पेस्ट आ जाएगी। ये पेस्ट बनाने के बाद आपने जितनी देर में आप ये पेस्ट बनाओगे, इसको ग्राइंड करोगे, मेरा जो चिकन और अरबी है वो फ्राई हो गया था। आप जैसे कि देख सकते हो कि गोश्त पर और अरबियों पर हल्का हल्का सा गोल्डन जो है वो कलर आ गया था। इस तरीके से मैं आपको जैसे उठाकर भी दिखाती हूँ, कोई भी एक पीस आप देख सकते हो। इसकी साइड चेंज करोगे तो आपको खुद ब खुद नज़र आ जाएगा कि इस तरह से हल्का हल्का गोल्डन कलर आ जाना चाहिए। इनको आपने ब्राउन नहीं करना है, जलाना नहीं है बिल्कुल भी, बस हल्का हल्का फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद इसमें आपने जो वो पेस्ट बना के रखी है मसाले की, जिसमें पिसे हुए मसाले और गरम मसाले सब हैं, वो आपने इस तरीके से इस ऑयल अरबी और गोश्त में शामिल कर देना है। मसाला डालने के बाद आपने इसकी भुनाई करनी है, ठीक है। भुने हुए सालन शोरबे वाले सालन में अच्छी तरीके से इन सब चीज़ों की भुनाई किया करें, क्योंकि जो खुश्क सालन होता है वो तो खुद ब खुद ही पानी ड्राई होने के बाद भुनाई की तरफ आ जाता है। लेकिन शोरबे वाले सालन में चूँकि हमने भुनाई करने के बाद शोरबा डालना होता है तो इसकी पहले ही भुनाई होती है, इसलिए यहाँ पर आप हल्की आंच पर अच्छी तरह से इस सालन की जो है वो भुनाई करेंगे। मुझे यहाँ पर तकरीबन 8 से 10 मिनट लगे थे इसको भूनने में। इसका ऑयल जो है वो फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आना शुरू हो जाएगा। आपने यहाँ पर इसमें 1.5 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट भी ऐड करना है। मोस्टली मैं करती ये हूँ कि जिंजर गार्लिक जो होता है उसको साथ ही साथ छील के, जब मसाला जो है वो पेस्ट बनाने का टाइम होता है ना, मैं उसमें ही लहसुन और अदरक को काट के शामिल कर लेती हूँ, तो वो मसाले के साथ ही ग्राइंड हो जाता है। लेकिन यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी पेस्ट बनी हुई थी, तो मैंने वो मसाला डालने के बाद उस पेस्ट को ऐड किया है। और बस अब आपने इसको हल्की आंच पे भूनना है ताकि इसका जो पानी है वो खुश्क हो जाए और इसका जो ऑयल है वो ऊपर आ जाए। जब आपको 3 से 4 मिनट भुनाई के हो चुके होंगे तब आपने इसमें आधी प्याली यानी कि हाफ़ कप के करीब दही ऐड करनी है। कोई भी शोरबे वाला सालन है, गोश्त से रिलेटेड कोई भी सालन है, जब आप उसमें दही ऐड करते हो ना तो उसका एक बड़ा अच्छा एक रिच सा फ्लेवर आ जाता है शोरबे का उसके।
तो वो लाजमी ऐड किया करें। ये देखें मेरा सालन जो है वो भुनाई पे आ गया था, आप देख सकते हो सालन ने ऑयल छोड़ दिया था, ग्रेवी ने अच्छी तरीके से जो है वो ऑयल ऊपर आ गया था। अब यहाँ पर मैंने इसमें शोरबा ऐड किया है। मैंने 2.5 ग्लास यानी कि 2.5 ग्लास के करीब पानी इसमें शामिल किया है। जिन लोगों के घर में थोड़ा थिक शोरबा खाया जाता है वो 2 ग्लास पानी ऐड कर दें। 2.5 ग्लास पानी इसलिए ऐड किया था कि जब ये पकेगा और अरवियों में और गोश्त में अभी थोड़ी सी कसर थी, वो गलनी थी अभी, तो 2.5 ग्लास ऐड करने के बाद जब ये चीज़ें गलेंगी, अच्छी तरीके से पकेंगी, तो ख़ुद ब खुद वो पानी 2 ग्लास रह जाता है। अब मैंने यहाँ पे इसको कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर छोड़ दिया था, ताकि ये आराम से बॉईल होती रहें। और ये देखें मैंने इसको बीच में खोला, तकरीबन 8 से 9 मिनट के बाद मैंने खोल के इसमें चम्मच चलाया और मैंने चेक किया कि अगर मेरी अरबियाँ गल गई हैं तो इसका इतना कुकिंग टाइम जो है वो काफ़ी है। यहाँ पे इस तरीके से आप इनको अलग करके किसी भी फॉक से, किसी भी नाइफ़ से आप काट के चेक कर सकते हो। मेरी अरबियों में थोड़ी सी कसर थी तो मैंने इन सब चीज़ों को वापस डाल के मज़ीद 4 से 5 मिनट के लिए पकाया था। 4 से 5 मिनट मज़ीद पकने के बाद ये देखें इस तरीके से सालन की जो है आपकी फ़ाइनल शक्ल है। और यहाँ पे आपने इसमें ½ टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करोगे। ये देखें आपके सामने गरम मसाला पाउडर ऐड करके इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आपने इसमें कटा हुआ हरा धनिया और 5 से 6 हरी मिर्चें जो हैं वो इस तरीके से डाल देनी है। चूल्हे को आपने बंद कर देना है और बस आपका सालन जो है वो रेडी हो गया। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी रेसिपी है, सबको ज़रूर पसंद आएगी। अल्लाह हाफ़िज़।